भाई साहब अभी तो बारिश हो रही है भाई, और मैंने एक चीज़ रखी थी और मैं क्या से बना थोकी भी नहीं होगी, और मैंने उसको उठाना भी भूल गया। यहाँ से छतरी रहते हैं जल्दी से, उस चीज़ को पहले उसकी हालत देख करते हैं। यहाँ पे छतरी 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 कितनी देर की बात हो रही है यार, वो पता नहीं यार। ये वो चीज़ पर ये चीज़ भी गिरी होती है हवा के में। ये दिया अब इसकी हालत ख़राब हो चुकी है, अब मैं क्या करूँ यार। वैसे तो बारिश बड़ी अच्छी हो रही है। और सब कुछ मतलब अल्लाह करे, मतलब ऐसी बारिश तो ना कि मतलब यार गलत कर दे इंसान का खुद का मतलब वो होगा। और यही कहता हूँ मुझे तो अच्छा है ये चीज़ होते भी देखते हैं नहीं, तो कई बार ऐसा होता है पता भी नहीं चलता। ठीक है, और मैंने वो वाली चीज़ ले ली है, पर उसको सुखाने के लिए उधर रखा था भाई। देखिए यार क्या करूँ यार, इसका तो मैं इस पर टेप इसलिए बांधी जिससे इसमें से पानी भी ना लीक हो सके। मैंने सोचा हल्का सा सूख जाए तो देखूँगा यार। अभी क्या करूँ यार, यहाँ से ना चूज़े भी हटा दिए। आप सोच लेंगे चूज़े कितने से तो उनकी आवाज़ आती रहती चू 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 चू। मैं बता दूँ चूज़े हमने वहाँ पे शिफ्ट कर दी, उस वाले खुत्ते में एक्चुअली हमने ना खुदा छोड़ दिया था, इसलिए मैंने उस वक्त लोग नहीं बनाया था क्योंकि तब उसके मजदूर लगे थे हमारे, और आज मुझसे मजदूर नहीं आए, हमेशा से आएंगे नहीं पता नहीं। फिर मैंने सोचा आज ब्लॉग में आता हूँ, मुझे क्या पता था इसका बेड़ा गर्क हो जाएगा। अब इसमें से पानी डाल के देखते हैं, इसमें है देखते हैं जल्दी से देखते हैं। लग रहा पानी तो नहीं लीक हो रहा। ये देखो जो मैं करना चाहता हूँ ना ये मेरे ख्याल से आराम से हो जाएगा, क्योंकि फिर मसला होता है। और जल्दी से अंदर जाते हैं। इस चीज़ की मुझे ज़्यादा हालत भी ख़राब लग रही, मुझे सही कंडीशन में नहीं लग रही, तो अंदर लेके जाते हैं। ठीक है, और जी मैं अंदर भी आ गया हूँ, और इस चीज़ की हालत देखने वाली है सीरियसली। मैं खुद का बेड़ा गर्क हो गया यार। और अंदर से बाहर जो मैं आया हूँ और साथ जो और अभी से पानी डाल के देखते हैं। मुझे तो लगता है अभी अच्छे से सूख गया, लेकिन मैं इसको निकालना भी भूल गया था। जल्दी से ये पानी की बोतल लेते हैं, ये पानी की बोतल लेते हैं। ठीक है, मुझे तो लगता है नहीं होगा, पानी निकालना शुरू कर दिया। ठीक है, इसको ऐसे खोल दिया, इसको जरा टेप करो।
बस ये हल्का सा पेन का मसला ये सही नहीं लग रही मुझे, टेप लगी है सही नहीं उतरा यार, ये देखे कि मैं नहीं उतरा यार, पानी भी लीक नहीं हो रहा और पानी भी है ना, ये देखो पानी में से वो भी नहीं, वो पकड़ भी नहीं उतरा, ये देखे। इसका मतलब जो मैं करना चाहता हूँ वो चीज़ हो जाएगी। माय गॉड, मैं क्या करूँ? तो सीरियसली ऐसा हल्का हल्का सा वो हो रहा है, हल्का हल्का सा हो रहा है, पर कोई बात नहीं, हल्का हल्का सा तो हो जाएगा। तो बारिश में पड़ा रहा है ना इसकी लड़की जिसका है ना ये इसकी वुड को भी मुझे लगे मसला हुआ, बाकी कोई बात नहीं, जो मैं करना चाहता हूँ वो तो हो जाएगा इंशाल्लाह। इसमें भी स्टोन डालेंगे, इसमें मैं मछली बनाने सकता हूँ। वैसे अभी इसको इस पानी को भी फेंक देता हूँ। अभी मेरा बर्थडे आने वाला है 21 सितंबर को, एंड मैंने पापा को बताया था, मैंने एनिमल के बारे में बताया था, मैंने बोला था मुझे डक्स बेबीज एंड कैट वो बहुत ज़्यादा एनिमल्स के नाम बताए थे, और तो मुझे और पापा के भी नाम बताए थे हुए, एंड क्या करती तो मैं ना फेवरेट मतलब एनिमल भी कह सकता हूँ, एंड बाकी कुछ नहीं। मुझे ये फ्लैश बंद कर लूँ, फ्लैश आंखों पर लग रही थी, बहुत गंदी वाली लग रही थी, और मुझे तो लगता है इसमें से अब पानी लीक नहीं होगा। बहुत ज़्यादा कर देते हैं बंद, और इसको थोड़ी देर और मैं देखता हूँ, ठीक है। अगर इसमें से पानी लीक हो जाता है तो इसको हम नहीं यूज़ करेंगे मछली के लिए। देखो वाकई में ही नहीं गिरे, क्योंकि नीचे टेप बिछी हुई है, ये देखो नीचे टेप बिछी हुई है, मैंने कल भाई से लगाई थी, ये बिल्कुल भी नहीं गिरा। चलो ये मछली के लिए ठीक है, पर इसमें से ये देखो कल का समय कलर भी उतरा है, ये देखो कलर भी उतरा, तभी मछली के लिए हार्मफुल है, मतलब ये मछली के लिए ना खतरनाक साबित हो सकता है। ये देखो वो देखूँगा वो ट्रेन, आज मैंने ज़रा सा छोटा सा ब्लॉग में क्या शुरू करके आता हूँ मेरा। आ चुकी ये मैं इससे बाकी कैमरे को सेट करते हैं, कैमरे को कहाँ सेट करूँ, कैमरे को सेट करते हैं कहीं ऐसी जगह पे। एक सेकंड चेक कर ली शीशी भी कर ली, एंड इस मुझे तो लगा इसमें से लीक चांस नहीं है। चलो जिन लोगों को पता है इधर नहीं करते, बाहर जाके एंड करते हैं। सो जी व्लॉग को करते हैं इधर ही, एंड उम्मीद करता हूँ आज के लिए आपका व्लॉग अच्छा लगा होगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मम्मा भी आ गई, मम्मा कहीं गई हुई थी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। लव यू भाई, लाइक कर दो यार, बहुत पता लाइक कर दो।